الرحمن إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كذلك الله ربي وربنا اللهم اجعل ثواب هذه الفاتحة إلى روح المرحوم اللهم اجعل ثواب هذه الفاتحة إلى روح باری لہا مرحوم کے درجات پر انہیں اعلیٰ علی بید میں جگہ عطا فرمائے ایک عزادار سے یہ زیادہ اس نے اپنی طرف سے تبلیغ اعظم میں کوئی کمی نہیں ایک نسل کو بلکہ میں کہوں تو غلط نہ ہوگا دو نسلوں کو کم سے کم انہوں نے عزاداری سکھائی ہے پڑھائی ہے انگلیاں پکڑ کے ہمیں ماتم کرنا سکھایا ہے باری لہا ان کے درجات پر انہیں امام حسین کے زداروں میں محشور فرمائے انہیں قبر میں ہی 14 کی کچہری میں سیکھ فرمائے ساقی کوثر سے سیراب فرمائے شافع محشر سے فیضیاب فرمائے ان کے بچوں کو خلدی اور سارے خانوادے کو عزاداری مظلوم نصیب فرمائے جو امانت وہ اپنے بچوں کے سپرد کر رہے ہیں اس کی دیکھ بھال کرنے کی توفیق میرے اللہ میرے وطن کی خیر میرے دیش کی معیشت بہتر پاک آرمی کو ہر محاذ پہ کامیابی نصیب فرمائے میرے اللہ یہ جو ہاتھ بلند ہیں سخی حسین کے ہاتھوں کا واسطہ ان میں سے کوئی خالی ہے جناب ڈاکٹر شفقت صاحب سے لے کے جناب اشفاق احمد جیو صاحب تک وہ سارے احباب جو اس کاروان میں اس غصے میں اس تعزیت اجلاس میں اس مجلس حسین میں شریک ہیں سب کو سوائے غم حسین کے ہر غم سے محفوظ فرما آخری بادشاہ کی زیارت نصیب فرما درود پڑھنے مل کے بلند آواز راہ وجہ ایسا کا پاک پڑھانا چاہیں 35 منٹ کی گنجائش ہے یہ محسوس نہ تھی وہ ایک قدم کا یہ آپ بھی لگے ہو آج تو چند کوئی چیز رکھ دیں یا مہینے سے جا کے مہینے سے ڈال کے کرو 20 منٹ میں مجمع سٹ کر ذرا ہوں تو 15 منٹ میں کیا پڑھ سکتا ایک قدم نظر مولا کا لگے آؤ گھروں جو اتنی دور ہوں آ گئے ہو مہینے سے حسین کا حصہ بیٹا فون بند کر مل گئے میں تیرے واسطے آیا فون تو تیرے کو ہائی پہ گھر کھیلے ہیں والا شاباش مہربانی کا ایک قدم نظر اللہ نے آگے حسین ٹھیک بڑی مہربانی پڑھائے ضرور مل کے بلند آواز بہت شکریہ ہم پہ حق ہے حسین کا شوکت ہم پہ حق ہے اصل بھائی جب ایک حکم ملے بسم اللہ کی رسم چاہو بھائی اگرچہ مہینے سے ترہیم ہے لیکن وہ جس عقیدے تھے جس پائی تھی وہ شخصیت رہی ان حوالے نال تھوڑی جی غدیر سناؤ تھوڑا جہا ماحول بناؤ تو تھوڑی جی غدیر سنو مہربانی مہربانی ہم پہ حق ہے حسین کا شوکت قبر میں بھی بچشم تر جانا شاباش بسم اللہ کرم حسین جی بسم اللہ کرم جی جی وہ جی سلام حسین اس طرح عامر جی وہ جی بھائی جان ہم پہ حق ہے حسین کا شوکت در پہ توجہ قبر میں بھی بچشم تر جانا جسم و جان کا فراق موت نہیں موت ہے بن ولا کے مر جانا صدقے آپ جیے مولا آپ کے زبان میں اور تاثیر عطا کیا بات آپ کے سننے کی کیا بات ہے کیا بن گئے چلو جڑے پیچھے کھڑے ہو بڑا یار مہربانی کرائے ہائے لری شاباش
चिया सुमिया लदार बसते रहो मौला इस्तालिम ढेर इस्ताम ने बुजुर्ग जीवन ए नमाजी मत से आले बुजुर्ग सलामत रामन हम पे हक है हुसैन का शौकत कब्र में भी बचश में तर जाना जी से गला सलाम है आपको जिस्मो मेहरबानी बचश में तर जाना जिस्मो जांगा फिराक मौत नहीं मौत है बिल मिला के चलो बड़े अच्छे बाद आपकी जियारत हुई है चलो ऐसा खूबसूरत हाथ उठाया उसने लाला पिछू मैं क्यों थो बुरेंद्र रवै मेरे यहाँ माल की कुछ कापियां काली हैं कुछ खाली बोले हाँ हालात तेरे ही हिगड़े मेरे हाँ शाबाश मेरे यहाँ माल की कुछ कापियां काली हैं कुछ खाली नहीं है रास्ता कोई भी उसके पास जाने का दावास ने शायद से जो बारगाह ली थी दी अल्लाह दी बारगाह में ने तो तमाशा तो नहीं कोई मजाक तो नहीं हैं हुसैन की कसम है मैं अंबिया को कम दारी छे मैं किताबें पढ़े मासूमीन मुसल्ले ते खड़े ते एक कैफियत है अल्लाह दी बारगाह कोई छोटी बड़ी बारगाह अल्लाहु अकबर मेरे यहाँ माल की कुछ कापियां काली है शाबाश मेहरबानी भाईजान कुछ कापियां काली हैं कुछ खाली नहीं है रास्ता कोई भी उसके पास जाने का मरूं मैं तो मेरे रुख पे लगाना खाक करबल की बहाना कोई तो हो ना जडनी थिया तो मेरे हथ शहीद थी मैं इंशाल्लाह चैन है ताहशर ये ख्याल हम सब के दिल का चैन है यानी हमारी निजात का जामिन मौला हुसैन है नारे हैदरी हाँ जी ये तो आवाज आंदी है पढ़ा पिया चल रहा है जनरेटर अच्छा यो पहले जो चला हुआ अच्छा पढ़ो दरूद वत अच्छा जी इंशाल्लाह करें दे भैया हाजिर मेरे आमाल की कुछ कापियां काली हैं कुछ खाली नहीं है रास्ता कोई भी उसके पास जाने का किधर हो मेरा बचड़ा मरूं मैं तो मेरे रुख पे लगाना खाक कर बल्कि बहाना कोई तो हो ना खुदा को मुंह दिखा क्या बात है हाय दरी अपना काम है वरना मौत दिया मेल सही में होंगे नहीं इवें दाद इवें मौल बंदे मर के बैठे दिन पे मौत है हाँ ये होना ना अपना काम है सदके नहीं है रास्ता कोई भी चलो चार मिसरे पे पढ़ दें खोट रखता ही नहीं दिल में खरा जाता हूँ बोलियो यार मेहरबानी की दी करो देख रहे हुसैन सुहाया करो खोट रखता ही नहीं दिल में हाँ यो मोहब्बत वाला साधा वरना ना मैं वाला वाकिफ है ना मैं तू मिले वाकिफ में वाकफियत की वजह ही हुसैन ही खोट रखता ही नहीं दिल में खरा जाता हूँ मैं विलायत की मवद्दत से भरा जाता हूँ कब्र में जब से सुना है कि अली आते हैं शादी है मर्ग है मुझ पर मैं मरा अच्छा शादी है मर्ग साहब हाय दरी जी दादाजी दुआवा मौला से अपने अली अली या अली वाली हुक्म करो शादी ये मर्ग है मुझ पर जबर भाई ये तो तयशुदा बात है कोई आलिम कोई जाकिर कोई खतीब कोई शिया कोई सुनी ऐसा नहीं जिसने ये ना लिखा हो कि कब्र में अली आते हैं
मोमिन को वली की जियारत होती है। कब्र से पहले भी हारिस हमदानी ने अली को मुखातब करके कहा था, या हार हमदान मैं या मोतिया रानी। हारिस हमदानी जो मरता है मरने से पहले अली को देखता है। ये अलग का बात है, कोई देखने के लिए मरता है, कोई देख के मर जाता है। कोई देखने के लिए मरता है, कोई देख के मर जाता है। अपना महला है, अपना घर है, सारे मेरे अपने बैठे थे, भावे जिक दिन भावे जवादी दिन भावे अहमदाबाद तो कमर भाई आए थे, भावे दारे वाले बैठे थे, भावे तोतला वाले बैठे, सारा जो अपना घर बैठे, अपना वसे बैठे, लाला काशिफ ए इतना ही मिसरे है बिन है मिसर जाकर हुसैन दा ए इतना ही मिसरे है बिन। पढ़ सुनो, किसको मालूम है उस कब्र के एजाज जहां कुर्सी ए शाह विलायत हो सदारत के लिए। ये अलग बात के हो जाता है दीदार ए अली, खुद अली आते हैं मोमिन की ज़ियारत। भाईजान बड़ी जगह आओ बिस्मिल्लाह करा, मैं पूछे अशफाक करूं, मैं भाईजान नहीं है चाचा मुजाहिद ठीक है ना, अल्लाह खैर करे मौला शिफा दे, कल ही कोई ना मेले से आज ही को नहीं मालिक को ना कोई शिफा को नहीं सुना। बिस्मिल्लाह करा। बाबा नासिर शाह जी मरहूम का ये हक था हम पे, मैंने भी एक मजलिस की माजत की है, शवाद जानता है, मालिक जानते हैं, मुझे भी आज एक मजलिस पे इस वक्त खानगढ़ से आगे पढ़ना था, मैंने उनसे माजत की है यहाँ हाजिर होने के लिए, और उनकी बाकी जितनी भी अजाई रसूमात हैं उनकी अदाई के लिए। अब चूँकि अय्याम अज़ा करीब आ गए हैं तो हमारा जीना मरना हुसैन से बाहर से, हमारी खुशी हो या हमारा गम हो, हमारे यहाँ सबसे मोतबर जो खुशी है वो भी हुसैन की है, सबसे मोतबर जो गम है वो भी हुसैन का। हम अपने गम अपनी खुशी सबको पसे कुछ समझते हैं हुसैन के हथियार है, इसलिए बाबा जी के हवाले से बाकी जो हमारे यहाँ एक सलीका है मुल्तान में स्पेशली है, वैसे पूरी दुनिया में है, सात जो मरातें होती हैं, जिक्र मजलूम होता है, आज़ादारियाँ होती हैं, अब सब कुछ आज के बाद हम वाबस्ता हुसैन कर रहे हैं। बाबा जी का चेलो 7 अक्टूबर बरोज जुम्मा इंशाल्लाह इसी जगह पे इसी दरबार में बेटा बैठ गया इसी जगह पे होगा अशर्त ज़िंदगी 7 अक्टूबर, तब तक जिए तो गालिबा 10 या 11 रबी अव्वल बनेगी, जो भी बनेगी हम अय्याम अज़ा के बाद 8 रबी अव्वल तक 2 महीने 8 दिन ये अय्याम अज़ा चलते हैं। अय्याम अज़ा वैसे तो पूरा साल है लेकिन एक तख़सीस जो है उसके हवाले से 8 रबी अव्वल के बाद हमारे यहाँ खुशी का कोई कंसेप्ट होता है या अपने कामों का कोई तसव्वुर होता है। हम अपने आप को कम अज़ कम यक मुहर्रम से 8 रबी अव्वल तक मसरूफ़ अज़ा रखते हैं। इसी में ही हमारी हयात है, और ये बहुत थोड़े लोग जानते हैं कि ये हयात बाद अज़ मर्ग है। बहुत शुक्रिया भाई, बड़ा अच्छा लगा मुझे आपका इस जुमले पे बोलना, बड़ा अच्छा लगा मुझे, चूँकि सुन्नी शिया अब आप तशरीफ़ फरमाए हैं और बाबा नासिर शाह जी मरहूम के स्वयं की मजलिस पे हुक्म हो गया है कि मैं आपको थोड़ी सी गदीर सुनाऊँ, तो अगर आप थोड़ा सा मेरे साथ दें तो मैं मुश्तरका गदीर सुनाऊं। खुदा ने अपनी सिफात से मुस्तफा का नूरी बदन बनाया, मैं सीन सीन की लड़ाई का कायल नहीं,
सुनियो सुनी रहो, शिया होशिया रहो, और यसीन जिनकी कोई लड़ाई नहीं है, ये कुछ नादीदा ताकतें हैं जिनकी वजह से लड़ाइयाँ बनाई गई हैं, वरना कोई लड़ाई नहीं है। अगर आपने कभी तवज्जो की हो तो शिया सुनियों के यहाँ महफिल मीलाद में गए हुए होते हैं और सुनी शियों के यहाँ अज़ादारियों पर आए होते हैं, और ये कोई आज की बात नहीं है। मैं अपने बचपन की बात करूँ, जब हम लोग मातमदारियों में यहीं मोहल्ले में शरीक हुआ करते थे तो बाबा नासिर शाह जी और बाकी सारे लोग भी होते थे। अहले सुन्नत अहबाब आज भी मोमिनीन के अज़ादारों की जंजीरें पकड़ के, कुर्ते पकड़ के खड़े होते थे, पानी पिला रहे होते थे, आज भी पिलाते हैं, आज भी शबीरें लगती हैं, आज भी मुल्तान जो घर है अज़ादारी का, वहाँ उस्ताद शागिर्द के दोनों ताज़िए अहले सुन्नत से मंसूब हैं। मुल्तान की तारीख अज़ादारी ठीक है ना। हाँ, खुदा ने अपनी सिफात से मुस्तफ़ा का इवें ना बाबा जी, मुस्तफ़ा का नूरी बदन बनाया, सिमट गया उसके जिस्म में खुद, इतनी अखी नहीं है, मेरी अखी इतना ही नहीं, कंकरी सच्ची माए सच्ची है, इतने हाथ से पाए तुम मेरे, ये बोल रहा है फौका, अल्लाह अकबर। खुदा ने अपनी सिफात से मुस्तफ़ा का नूरी बदन बनाया, सिमट गया उसके जिस्म में खुद, के होके ऐसा मगन बनाया, लतीफ मासूम जिस्म पर अपनी रहमतों का चमन बनाया। आए, आए, लतीफ मासूम जिस्म पर अपनी रहमतों का लालाए बनाओं दे अपने घर दाल घेना आज सरसी शाला माले दिन लतीफ मासूम मासूम जिस्म पर अपनी रहमतों का चमन बनाया, हबीब की दिल लगी की खातिर जमीन बनाई, सदके मदर भाई हुसैन इस तरह नहीं यार जमानत भाई तासी रहूंगा जी बिस्मिल्लाह करा जी जी नहीं जियो मेरे बचड़े पीर हसनैन शाह हबीब की दिल लगी की दैट साहब हबीब की दिल लगी की खातिर जमीन बनाई जमन बनाया। सुनो सभी सीन शीन सुन लो, सुनो सभी सीन शीन सुन लो, ये जिक्र बाबे कबूल का है, जमाने सारे में जो भी है ना वो सारा सदका रसूल है। ये लाई हुई माने वो तो बोले ये लाई हुई माने में आज जो मैं दिखाने आ भाग नबी का सदका है नबी का सदका वजह खाने वो बोलो बाकी अपनी मर्जी है बाकी जी वो सदके ये मेरा बच्चा देखे हुसैन का मार नसीब होने भाई जान डाके और मौला दे सारे बुलाए पिछले रलाए मौके ही अल्लाह अकबर। सुनो सभी सीन सीन सुन लो ये जिक्र बाबे कबूल का है जमाने सारे में जो भी है ना वो सारा सदका रसूल का। मैं जिस्म में किस तरह से होता ये देखने पे दिल उसका आया। भाई जान बड़ी मेहरबान जरूर पढ़ो मिलके बुलंद आवाज आओ बिस्मिल्लाह आली मर्तबा इज्जत मोहर सरकार क़िबला इस्मत रज़ा बहलोल साहब आओ सरकार आओ बिस्मिल्लाह ये बड़ी जगह इतना ही तशरीफ देनो ना ना इतना मेहरबानी इजाजत है। मैं जिस्म में किस तरह से होता ये देखने पे दिल उसका आया बस अपने दीदार की तलब से हबीब को आईना बनाया। क्या बात है मन का बाते निजाम ते सोदो सलाम ते नाता है कबूल होने ये मेयार सलामत आवे हर बंदा ये मेयार तो सुन नहीं सकता कोई बंदे आए होंगे तो नहीं आए होंगे। अल्लाह अकबर। बस अपने दीदार की तलब से हबीब को आईना बनाया वो सर दिया जिसने बस खुदा के सिवा किसी को न सर चुका है। वो सर दिया जिसने बस खुदा के सिवा किसी को न सर झुकाया वो हाथ बख्शा कि जिसने उंगली से चांद सूरज को भी चला। वो हाथ बख्शा कि जिसने उंगली से
चांद सूरज को भी चलाया, हबीब से पहली बात की, तेरी जात को मेरी जात जाने। अल्लाह तवज्जो करे मातमी और बादशाह से, तवज्जो करे अगले मिसरे से, हबीब से पहली बात की, तेरी जात को मेरी जात जाने, तुझे बनाया है इस तरह के जो तुझको देखे वो मुझको माने। बड़ी मेहरबानी बुजुर्गो, बड़ी मेहरबानी बुजुर्गो। जी जी डॉक्टर साहब, सलाम है चिट्ठी डाली थे हाथ उच्चा, सलाम ही तुझे बनाया है इस तरह के जो तुझको देखे वो मुझको माने। फरमाया मैं जिसका खालिक तू उसका मालिक, मर्जी है तुम्हारी। अच्छा खैर हो, मैं फरमाया मैं जिसको ही मेरे को देखो, फरमाया मैं जिसका खालिक तू उसका मालिक, चलेगा सब पर निजाम तेरा। मिसरा जाहिर थी कि मेरा अल्लाह अकबर। फरमाया हबीब मैं जिसका खालिक तू उसका मालिक, मेहरबानी चलेगा सब पर निजाम तेरा। आओ बिस्मिल्लाह, आओ आओ बिस्मिल्लाह जनाब इमार मुजैन साहब, अल्लाह ढेर रिश्ता जमने, आओ मुसरदा हुसैन रिश्ता जमने। फरमाया मैं जिसका खालिक, इतने भाई जान देखो आ जाओ, फरमाया मैं जिसका खालिक तू उसका मालिक, चलेगा सब पर निजाम तेरा। हमे को देख सो, मैं मिसरे वास्ते रुक गया, मैं जिसका खालिक तू उसका मालिक, चलेगा सब पर निजाम तेरा, फरिश्ते मेरे भी अब्द होंगे मगर करेंगे वो काम तेरा। आए हाय हाय हाय, मुल्तान खड़ो गई तौदलपुर दारावासी खड़ो गई, आप तो मानी लेके दाल मंगा तो आप क्या फायदा है पढ़ने का। हाँ पर मैं फरिश्ते मेरे भी अब्द होंगे मगर करेंगे वो काम तेरा, बशर की औकात क्या नबी ना समझ सकेंगे मकाम तेरा, नुसैरियों का खुदा अली भी कहेगा खुद को गुलाम। आना अब तो मैं नबी दे मोहम्मद अली खड़ा थी मिले बोली मेहरबानी हाय दरी सारे साजी बहरा हाय दरी नुसैरियों का खुदा अली भी, नुसैरियों का खुदा अली भी कहेगा खुद को गुलाम तेरा। फरमाए हबीब मेरा ये दिल है तू हुस्न की कायनात का वो अमीर ठहरे, जमाने भर का हसीन यूसुफ तेरी गली का फकीर। देर जीवो जीवो जी जानी जीओ जीओ एक वाली आखना दे वो चन बोले हाय दरी। मेरा ये दिल है तू हुस्न की कायनात का वो अमीर ठहरे, जमाने भर से हसीन यूसुफ तेरी गली का फकीर ठहरे। ना बड़ी छोड़नी है कि पहले छोड़ दे ना। अच्छा ठीक, अच्छा ठीक है। जमाने भर से हसीन यूसुफ तेरी गली का फकीर ठहरे, फरमाया तू इतना सिद्दीक है कि सच पर तेरी तबीयत का ज़ैन होगा। उनकी बोला मैं क्या करा, चलो तुम्हारी मर्जी। फरमाया तू इतना सिद्दीक है कि सच पर तेरी तबीयत का ज़ैन होगा, तू ऐसा फारूक तेरा लहजा ही किस्मत है मशरे का है। जी कमर भाई, जी भाईजान, जी मुर्शिद, जी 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 बेटा, बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। तू ऐसा फारूक तेरा लहजा ही किस्मत है मशरकाइन होगा, तू वो गनी है कि हशर तक मेरे दीन पर तेरा दैन होगा। मेहरबानी, दीन और दैन की दाद का शुक्रिया। तू वो गनी है कि हश्र तक मेरे दीन पर तेरा दैन होगा, तेरे अली हुस्न की कसम है तेरा ही टुकड़ा हुसैन। अल्लाह गरीब जियो, जी जियो मस्तान, जियो मेरा बच्चा। अल्लाह अकबर।
जी तेरे अली हुसैन की कसम है, हुसैन हुसैन तेरा ही टुकड़ा हुसैन होगा। मैं को लिखी फरमाया तेरे ही मनसब को है मुनासिब अजीज होना रसूल होना, तेरे ही मनसब को है मुनासिब मनसब मुनासिब कितों का आदमी गा, तेरे ही मनसब को है मुनासिब अजीज होना रसूल होना, तेरी ही बेटी को जेब देता है इस जहां में बदल, तेरी ही बेटी को जेब देता है इस जहां में बतूल होना। पर मैं हबीब बेदिल का दिल है तुझ में मेरा ही सारा हुनर लगे ना, मेहरबानी भाईजान बहुत शुक्रिया भाईजान, नहीं तो मैं अपने आप को कल्ला महसूस किया जी, मेहरबानी ना दी दात दे के मैं गुफल वापस दे वे। पर मैं हबीब बेदिल का दिल है तुझ में मेरा ही सारा हुनर लगे ना, बशर लिबादा दिया है लेकिन कुछ इस तरह के बशर लगे ना, बशर लिबादा दिया है लेकिन कुछ इस तरह के बशर लगे ना, अगरचे तू बाखबर है लेकिन किसी को तेरी खबर। हाँ भाई मुश्तबा, हाँ मेरा बच्चा जी प्रदीप जी वो यार हजारा साल जी वो यार सलाम इन्हें मेरा एनू में हाथ मत रख के बदल जी वो भाई। हाँ थर गए फरमाया बशर लिबादा दिया है लेकिन कुछ इस तरह के बशर लगे ना, अगरचे तू बाखबर है लेकिन किसी को तेरी खबर लगे ना, मेरी नजर सुन मेरी दुआ है तुझे किसी की नजर लगे, मेरी नजर सुन मेरी दुआ है, मेरी नजर सुन मेरी दुआ है तुझे किसी की नजर लगे ना, मेरी नजर सुन मेरी दुआ है तुझे किसी की नजर लगे ना। फरमाया हबीब गर तुम बुरा न मानो मोहब्बतों की एहसास रख लो, हबीब गर तुम बुरा न मानो मोहब्बतों की असास रख लू बदन जमाने में भेज दूं और तुम्हारे साहिल को पास जी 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 सदके सलाम है यार मेरा जी शाला है हाथ ऊंचे रावन शाला है मेयार शीरा सोनी बिरावा दा हाँ अल्लाह ही वतन दी खैर फरमावे जी दे रहो अल्लाह दारिया नसीब होंगे। हबीब गर तुम बुरा न मानो मोहब्बतों की असास रख लूं मौला तो कुछ जिंदगी देवे शिफा देवे मोहब्बतों की असास रख लूं बदन जमाने में भेज दूं और तुम्हारे साये को पास रख लूं फिर उम्र भर उसकी जात पर खुद निसार अपनी ही जात की है मुक गई फिर रविया क्या रहा है ये जमीन पे भेजने के बाद फिर उम्र भर उसकी जात पर खुद निसार अपनी ही जात की है। हबीब जागा तो दिन बनाया हबीब सोया तो रात की फिर उम्र भर उसकी जात पर खुद निसार अपनी हिदात की है। हबीब जागा तो दिन बनाया हबीब सोया तो रात की है जमाने भर से कहा ये सूरत मेरी इलाही सिफात की है कोई तो इलाही सिफात नहीं बोलेगा जमाने भर से कहा ये सूरत मेरी इलाही सिफात की है सदाओं से जो सदा भी दी है बड़ी ही नरमी से बात की है या ये हर मुद्दम मिलो या ये हर मुद्दसर और कमली वाले और चादर उड़ने वाले बंदगी थोड़ी किया कर कुमेल लैला आधी रात किया कर उससे भी कम किया कर तेरा उठना तेरा झुकना तेरे पाँव पे आवले तेरे माथे पे पसीना कब बनाया मैंने तुझे इन कामों के लिए तू क्या नमाज पढ़ता है नमाज तुझे पढ़ती हाय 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 अल्लाह हू अकबर अल्लाह हू अकबर
इतनी बंदगी कम किया कर, कम किया कर, आधी रात पड़ा कर, उससे भी कम पड़ा कर। फिर उम्र भर उसकी जात पर खुद निसार अपनी ही जात की है। हबीब जागा तो दिन बनाया, हबीब सोया तो रात की है। जमाने भर से कहा ये सूरत मेरी इलाही सिफात की है, सदा उसे जो सदा भी दी है। बड़ी ही नरमी से बात की है, नहीं मुझे पता कौन सुने कौन न सुने, कौन बोले कौन न बोले। मैं ये भी कुरान ही पढ़ रहा हूँ उल्फत साहब, अली के हुस्न अली का जादू अली उलाला पे चल गया है। गदीर में बस अली की खातिर खुदा का लहजा बना। जड़े पिछा खड़े हो जिन्हें को अली आखरा दे बुलाए हाय लड़ी। बस इतना पढ़ लिया, इतना ही पढ़ लिया। अच्छा जी नौकर हाजिर। फिर उम्र भर उसकी जात पर खुद निसार अपनी ही जात की है। हबीब जागा तो दिन बनाया, हबीब सोया तो रात की है। जमाने भर से कहा ये सूरत मेरी इलाही सिफात की है, सदा उसे जो सदा भी दी है। बड़ी ही नरमी से बात की, कमली वाले चादर ओढ़ने वाले यासीन मुज़म्मिल मुद्दसर, ये लहजा है, ये गुफ्तगू का अंदाज है। और अब अली के हुस्न अली का जादू, बल्लग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक। अली के हुस्न अली का जादू अली उलाला पे चल गया है। गदीर में बस अली की खातिर खुदा का लहजा बदल गया है। हसीन महबूब दिल रुबा से कहा खुदा ने यहाँ ठहर जा। तुम्हारी मर्जी है, मैं तो तीन हुकुम ले आई तो मैं पूरा खड़ा करे ना, मैं तो पढ़ी खड़ा 8 मिनट रह गए सारे। हाय लड़ी त्रै तो 4 मिनट मतलब पढ़ने में मुक गई। हसीन महबूब दिल रुबा से कहा खुदा ने यहाँ ठहर जा। गदीर की इस जमीन पे मेरे, गदीर की इस जमीन पर मेरे बख्त के आसमान ठहर जा। गदीर की इस जमीन पर मेरे बख्त के आसमान ठहर जा। मैं ला मकां हूँ, मेरी मशीयत के सबसे पहले मकां ठहर जा। बस आज पर्दे की बात कर दे, न देर कर राजदान। आखिरी शेर तो याली याली राजी रवे, राजी हो ना। अल्लाह अकबर। हसीन महबूब दिल रुबा से कहा खुदा ने यहाँ ठहर जा। गदीर की जमीन पर मेरे बख्त के आसमां ठहर जा। मैं ला मकां हूँ, मेरी मशीयत के सबसे पहले मकान ठहर जा। बस आज पर्दे की बात कर दे, न देर कर मेहरबान ठहर जा। आवाज़ जो तुझ पे वाजिब था कर चुका है, मगर ये और जब है काम कर दे। वाजिब था बल्ले अमर का सीरा है, जो तुझ पे वाजिब था कर चुका है, मगर ये और जब है काम कर दे। गदीर का दिन गदीर की शाम आज है दर के नाम। हजारों साल जियो, सदा सुखी रहो, सदा सलामत रहो। बावजू खड़ा बादशाह हुसैन का वायन में जना मेरे को इश्फा की तला रीती है। मैं सफर थे हम सिंध हम, वरना मैं हूँ नहीं आ बजा हूँ वेले मैं सखर तू पर वदा हूँ लाड़काने के करीब सेवन सरकार के करीब वदा हूँ। पहले मेरे को इतला मिली है तो मैं जिता अज पढ़ना ही हुसैन गवाए खान कर तू थोड़ा जहाँ अगर मैं हूँ टाइम उन्होंने को फोन किया मैं मेरे माले के बुजुर्ग जिन्हें सबको पाले जिन्हें सारी परवरिश की थी वो मालिक ने बारगाह चले गए तो सोए में भी मैं नहीं आ सकता। मेरी माजत कबूल करे थोड़ा मेरी मत नहीं कोई कितों आए बैठे कोई कितों आए बैठे कोई कितों आए बैठे फिको जुमला आपने दफा शाहों में बड़ा आरमान मदर साहब ये ना तो सुझे ना मतलब उसे मैं छोड़ दे सा बस खत्म पा के यो हिको लफ्ज आखने रह दी नफर भाई बड़ा आरमान है बहुत वड्डा ना ही पाकिस्तान की जाखरी का किबला काबा बाबा सैयद रियाज सैन शाह साहब आफरत तो वाल करबला का हमेशा मुजयन पढ़ते पे मैं पीछे बैठा हूँ। मैं मुखातब करके फरमाया उन्हें बिस्मिल्लाह का सवाब उन्हें
फरमाया शौकत जी अली दी मर के वली है ना अच्छा लाला कृष्ण के मर के वला नहीं ये भेड़ आवे थे भेड़ा पुछता खड़ा हुए कौन है हाय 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 ओ मैं सदके हाय हुसैन आखन दे नहीं आ गए हाय किसी का हाय करन दे नहीं आ गए नहीं शिया सुनने लूए बेड़ा हाय करो यार सदके ए मर के वलन नहीं वे सामने भेड़ खड़ी हुए तो भेड़ा खड़ा पुछता हुए बीबी तू कौन है अल्लाह हु अकबर ते भेण आके मैं तेरी भेण जरा सरकार मोहम्मद बिन हनफिया पूछे ना या अय्यत तो हज़ईफत और बाकी धाना मार मार के रोवण दी ज़ईफा आ तारीफ ही आई ना उखती रहना आपको पता ही मेरी भेण रहना हुसैन बादशाह दे जाके रो जुमला भी आखा दी अली दी बाका मार करनी है आगे जल्दी आई ता ना कर मैं तवली थोड़ी आस्ते अगर मैं तवली थोड़ी आस्ते हूँ अल्लाह अकबर मैं तेरी भेड़ देना पा बादशाह हाथ चाहते इवें ही है ना भेड़ी के सिर पे हाथ रखी दे अजमत दा पता नहीं कितनी देर रोना रहा सही समझ आ गई बादशाह भेड़ के सिर पे हाथ रखा वास्ते हाथ चाहते जी अली दी भी चाहती तो मैं कुड़े खैर दो मिनट में भी अपने बेशक पंखा बंद कर दे हाँ दो मिनट मेरी आवाज़ ना खराब थी मैं बस धी अली दी पीछा बेटा ये बंद कर ले धी अली दी पीछा थी मैं को देख मैं को सरकार मोहम्मद फरमाया अच्छा अच्छा मैं बतूल का पुत्र नहीं हूँ मैं तो पढ़ गया बस मैं तो पढ़ गया बस तेरे को समझ जो नहीं आई हुकुम ही तैयारी दे जुमला मैं बलदा डेढ़ मिनट में क्या पढ़ने अल्लाह हु अकबर सरकार मोहम्मद फरमाया अच्छा अच्छा मैं बतूल का पुत्र नहीं ना मैं हसन नहीं ना मैं हुसैन नहीं ना मैं कुछ इतने हाथ नहीं रखनी तो बस बंदा बहु अमी नहीं जो हूँ है ना की थी एक बारी चीख निकली है मेरी सहन दी आके ये जी गल ना कर हूँ मेरा हसन ही तू है मेरा हुसैन ही तू है मेरा अब्बास ही तू है मेरा अकबर ही तू है मैं तो भला वेड़ा कुहाइया मैं तो कतार बिरावन दी मरा ओ सदके अल्लाह हु अकबर इना नाल दाड़ी दाड़ियां पुस गई हंजुआ नाल मैं तो कतार बिरावन दी मरा आईया मेरा तो बच्चा ही कोई नहीं अल्लाह हु अकबर सरकार मोहम्मद फरमाए बात हाथ सिर ते क्यों नहीं रखने दी आके सपनी में जा तू नहीं तेरी वे तू सिर हटाएंगी आखिर मोहम्मद भिरा अपनी वजह तो नहीं तेरी वजह तुझे हटाएंगी तेरे को बर्दाश्त नहीं थी ना तेरा हाथ सामने मेरी रात शुरू थी मेरा गैरत मत भिरा है तेरे तू पर जी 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 हाथ क्यों बदे दे हो मैं तो नौकर एक कमेंट एक शेर तो को याद है हूँ दे पढ़ंदा हुक्म थे उसे ही मैं सुनेंदा पिया 28 रजब को गरीबां दी हवेली हर बीबी परेशान रही अल्लाह जाने हुसैन घिन वजे ना घिन वजे मौत में ना है अकबर दे वंडे दी थी आए मैंने तो मैं मुकाल छोड़ी लाला का से मौत में ना है ई हुक्म थे मैं को अकबर दे वंडे दी थी घर दी कई करी सहन आ लिया तो कुछ या तू सना रहे सो मेरी सहन फरमाया मेरा शवाल बीमार है मेरा भाई इमाम है ये भाई मेरे को ना ही घिन गया ना एक दरवाजे चो मेरे भेड़ा दा घोड़ा निकल सी मे दरवाजे चो मेरा जनाजा हर बीवी परेशानी अल्लाह जाने हुसैन घिन मजे ना घिन मजे मुतमैन हई विछोड़े दी मलका मुतमैन हई 7 साल दी बतूर मुतमैन हई अकबर दे वंडे दी भेड़ डर दी कई कनी री सहन तो पूछे बीवी तू सनाल वेसो मेरी सहन फरमाए कोई वंजे ना वंजे मैं जरूर वेसा कोई वन्ने न वन्ने मैं जरूर वैसा जे ना दौड़ी हाई करना सिर तले करी मैं को घिन वेना मेरे बापे दी मजबूरी है बाबा अकबर तो बगैर नहीं रहा अकबर मेरे पर बाबा अकबर तो बगैर नहीं रहा अकबर मेरे बगैर नहीं रहा दो वारी देर थी है तैयारी पहली बारी हुसैन अब्बास तो पूछे अब्बास तैयारी से देर क्यों थी गई है 252 मामला का काफरा आई जरा हुसैन मदीनों घिन के टुरे उल्फत है
252 महमल 252 उठन के सामान रख वापस भजन की बला फरमाने कितने हैं त्रय वाले या सवारियां मुक गई हैं या सवार हाय एडा अमीर है यार तो अल्लाह जी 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 सदके त्रय वाले या सवारियां मुक गई हैं या सवार मुक गई मेरी भाई अद्धा मिनट भी पढ़ने में अल्लाह अकबर दो वारी देर थी पहली वारी हुसैन फरमाए अब्बास इतनी देर मैं तरतीब भी बना के ले आया नरसी आया मैं बहर आ गया मैं नानी की कब्र से आखिरी सलाम करना आई मैं दस आया कि इमाम अली की मस्तूर सवार थी हुई है अब्बास अगर तुम्हारे वजन तो बाद सामान बद गए ਤੁਹਾਡੇ ਵੰਜਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਮਾਨ ਵੱਧ ਗਏ ਮੈਂ ਸਾਮਾਨ ਜੁੜੇ ਨਾ ਰਿਹਾ ਹੁਸੈਨ ਫਰਮਾਇਆ ਕੀ ਹੋ ਸਾਮਾਨ ਅੱਬਾ ਸਿਰ ਤਲੇ ਕਰਕੇ ਕਿ 12 ਉੱਠਣ ਤੇ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਅਕਬਰ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਦੇ ਜੋੜੇ ਰੱਖਣਾ ਮੱਤਾ ਕਿਥਾਈ ਵਕਤ ਮਿਲ ਵਨੇ ਮੱਤਾ ਕਿਥਾਈ ਗੁੰਜਾਇਸ਼ ਮਿਲ ਵਨੇ ਮੈਂ ਰਾਤ ਮੱਤਾ ਕਿਥਾਈ ਪੁੱਤਰ ਕੋ ਫਰ ਜੀ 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 ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ 12 ਉੱਠਾਂ ਤੇ ਭੇਣ ਤੁਹਾਡੀ ਅਕਬਰ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਦਾ ਸਮਾਨ ਰਖਵਾਏ ਤਈ ਦੇਰ ਸਹੀ ਹੈ ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਅੱਬਾਸ ਆਪ ਹੀ ਤਲਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਮੌਲਾ ਤਿਆਰੀ ਰੁਕ ਗਈ ਖਤਮ ਹੁਸੈਨ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਉਂ ਤਿਆਰੀ ਕਿਉਂ ਰੁਕ ਗਈ ਅੱਬਾਸ ਅਗੇ ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ ਮੈਂ ਕਨੀਜ਼ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਉਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਧੀ ਹੈ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਹੀ ਕੈਨੀ ਛਰਸਤੇ ਤੇ ਉਹ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਸਵਾਲ ਮੇਰੀ ਜੁਰਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਧੀ ਬੁਲਾਹਾਂ ਹੁਣ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਜਾ ਕੋ ਸਰ ਮੈਂ ਕੋ ਤਕਦੀਰ ਦਾ ਲਿਖਾ ਖਾਂ ਗੁਰਬਤ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਆਖਾਂ ਭੇਡ ਭਿਰਾ ਦਾ ਉਲਫਾ ਸਾਹਿਬ ਇਮਤਿਹਾਨ ਆਖਾਂ ਜਿਹੜੇ ਅਕਬਰ ਦੇ ਆਸਰੇ ਤੇ ਸਵਾਰ ਥਈ ਹੈ ਨਾ ਹੁਸੈਨ ਹੂੰ ਅਕਬਰ ਕੋ ਆਖੇ ਵਾਨੀ ਭੇਡ ਕੋ ਲਾ ਰੋਣ ਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਤਿਆਰੀ ਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁਸੈਨ ਹੂੰ ਅਕਬਰ ਕੋ ਆਖੇ ਵਾਨੀ ਭੇਡ ਕੋ ਮਹਮਦ ਕੋ ਲਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਅਕਬਰ ਕੋ ਜਲਦੀ ਜੋ ਹੋਏ ਮੈਂ ਮਹਿਲੇ ਚ ਮੁਕਾਉਣੀ ਹੈ ਤਾਂ ਗੌਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਸਾਜਨ ਨਹਿਜੁਲ ਬਲਾਗਾ ਦੇ ਖਾਲਿਕ ਦੇ ਪੋਤਰੇ ਕੋ ਵੇ ਨਾਲ ਅਲਾਮਣ ਵਾਸਤੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਮਾਮਲ ਤੇ ਆ ਕੇ ਉਚਾਰੂ ਨੇ ਬਦਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾਕਰ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗੌਰ ਕਰੇ ਵੇਣ ਮਰਵੇਂ ਦੀ ਜੇ ਜਵਾਨ ਫਿਰਾ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜੋ ਕੇ ਰੋਵੇ ਅਕਬਰ ਦੇ ਰੋਣ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਮੇਰੀ ਸਹਿਣ ਦੇ ਕੰਨਾਂ ਤੇ ਗਈ ਏ ਆਜੀਏ ਵੇ ਤੂੰ ਰੋ ਨਾ ਮੈਂ ਲਾਂਦੀ मखदूम जाफर उस ज़माने दे एक जुमले दे मखदूम साहब की बला फरमाए उठ तो लथिए बिरा दे सामने आ खड़िए क्या किसवे अकबर माशर तई अरमान रासी तेरी चढ़ी जज तो लथी लथी ਅਕਬਰ ਮੈਂ ਬੇਣੀ ਬਿਰਾਦੀਆਂ ਤੇ ਜਾਨਾ ਰਹੀਆਂ ਤੇ ਅਕਬਰ ਮਾਸ਼ਰ ਤੇ ਅਰਵਾਨ ਰਾਸੀ ਤੇਰੀ ਚੜ੍ਹੀ ਜੰਜ ਤੋਂ ਤੇਰੀ ਚੜ੍ਹੀ ਜੰਜ ਤੋਂ ਨੱਥੀ ਵੈਂਦੀਆਂ ਅਕਲ ਵੇ ਅਕਬਰ ਤੋਂ ਬੋਲਿਆ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਰਹਿ ਆਈਆਂ ਮੇਰੀ ਮਿੰਨਤ ਹੀ ਨੇ ਕੋਈ ਖਾਲੀ ਨਾ ਵਲਾਵੇ ਪਰ ਮੈਨੇ ਹੁਕਮ ਕਰਾ ਦੀ ਹੁਕਮ ਨਹੀਂ ਮਿੰਨਤ ਹੈ ਤੁਮ ਕਭੀ ਸਰ ਪੇ ਅਗਰ ਸੇਰਾ ਸਜਾਨਾ ਅਕਬਰ ਮੈਂ ਹੂੰ ਬੀਮਾਰ ਮੁਝੇ ਭੂਲ ਮਾਤਮ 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 ਅੱਧਾ ਮਿੰਟ ਰਹੇਗਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਤੁਮ ਕਭੀ ਸਰ ਪੇ ਅਗਰ ਸੇਰਾ ਸਜਾਨਾ ਅਕਬਰ ਮੈਂ ਹੂੰ ਬੀਮਾਰ ਮੁਝੇ ਭੂਲ ਨਾ ਜਾਣਾ ਅਕਬਰ ਤੁਮ ਜੋ ਮਸਰੂਫ ਹੋ ਸ਼ਾਦੀ ਮੈਂ ਨਾ ਲੈਣੇ ਆਣਾ ਖੁਦ ਹੀ ਆ ਜਾਊਂਗੀ ਤਾਰੀਖ ਬਤਾਨਾ ਅਕਬਰ ਅਚਾਨਕ ਬਿਰਾਦ ਬੇਰਾ ਦੇ ਲਾਲਾ ਕਰਾ ਨਾ ਰੋਵੇ ਬਹਿ ਗਈ ਆਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰੀ ਮੈਂ ਗੁਨਾ ਸਦੀ ਖੈਰ ਏ ਮਹਿੰਦੀ ਕਈ ਵਈ ਭੇੜ ਤੋਂ ਲਵਾਵੀ ਖੈਰ ਏ ਪੱਲੋ ਕਈ ਵਈ ਭੇੜ ਤੋਂ ਵਧਾਵੀ ਖੈਰ ਏ ਇਤਨਾ ਅਹਿਸਾਨ ਕਰੀ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਆਨੇ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਅਗਰ ਮਰ ਜਾਊਂ ਆਪਣੀ ਬਾਰਾਤ ਮੇਰੀ ਕਬਰ ਵੇ ਲਾਲਾ ਮੈਂ ਅਕਬਰ ਬਾਰਾਤ ਮੇਰੀ ਕਬਰ ਦੇ ਗਦੀਆਂ ਹੀ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਮੈਂ ਬਿਰਾ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਰਿੱਠੀ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਉਹ ਕਦਾ ਨਾ ਰਵੇ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਮੈਂ ਬਿਰਾ ਨੂੰ ਸੇਰਾ ਬਥੇ ਮੈਂ ਜੀ ਜੀ ਇੱਜ਼ਤਦਾਰ ਦੀਆਂ ਅਲੀ ਦੀ ਤੁਹਾਡਾ ਕਿਰਿਆ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਵੇ ਹੀ ਕੇ ਲਈ ਤੇ ਸਦਕੇ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੇ ਦਰਜਾ